एक छोटे से गांव में एक कबूतर रहता था। वह अपने दोस्तों के साथ रहता था और उन्हें अपने आसपास की दुनिया के बारे में सिखाता था। एक दिन कबूतर ने देखा कि गांव के पास से गुजरने वाली ट्रेन की पटरियों के किनारे कोई पेड़ नहीं है, जिससे वहां का दृश्य बहुत ही उदास लगता है। कबूतर ने सोचा कि अगर वह और उसके दोस्त मिलकर एक पेड़ लगाएं, तो वहां का दृश्य सुंदर हो जाएगा और पक्षियों को भी आश्रय मिलेगा। कबूतर ने अपने दोस्तों